हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। मेरा नाम है गाइस गेमर्स। आज हम खेल रहे फ्री फायर मैच। हम खेल रहे फ्री फायर का मैच। इसमें इसके ग्राफिक्स इतने अच्छे हैं ना, इतने अच्छे हैं ना, बुरे मत। ओके, और एक बात, कल हमको मतलब आज हमको मिलने वाला नहीं है, कल मिलने वाला है। हाँ, कल मिलने वाला है हमको। क्या गया, क्या है, क्या है, क्या है? हाँ, कल हमको कौन सी चीज़ें मिलने वाली वो दिखा होगा ये वीडियो में। क्योंकि फर्स्ट हमको मिलने वाला है कल पैरिस, मतलब सॉरी बोलो, कल हमको मिलने वाला है सेट बोर्ड। वो पैसा वाला 30 मिनट खेला तो कल इन्हें तरीके ना। और ये हमको कौन मतलब को टोकन थे ना पैसे वाले, वो हमने बहुत सारे मतलब लिए अभी खेल के। अभी कल हमको ये मतलब चेंज करते हमको लैम्बोर्गिनी की सीन लेनी है। और आप इधर और गन का टोकन मिले सकते हो। और ये हमको कल मिलने वाला है। ये मुझे पता नहीं गाइस ये है कल। आप मतलब आप कमेंट में आप बोलना ये क्या चीज़ होती है, मुझे पता नहीं है। देखते मिले तो कल। ओके, और हमको मिलने वाला कस्टम कार और हमको मिलने वाला है ये पैन की सीन, वो भी पैसे वाली। और ये कुछ तो टोकन और बहुत कुछ बन से कल सब हमको मिलने वाला है। एक नया इवेंट आने वाला है, वो है मनी हाइस्ट इवेंट। ये आया है ना, कहाँ गया है देख के नहीं यार, मनी कुछ तो इवेंट आने वाला है, उसे तो छोड़ते बाजू में। आज हम खेल रहे गाइस लॉन्ग क्या बोलो, लॉन्ग मूव। यस, आज हम खेल रहे लॉन्ग मूव, वो भी हेडशॉट में, मतलब हेडशॉट। आज हमारा चैलेंज से हेडशॉट मारना है, कंटिन्यू करने को पूरा रेन नंबर लाना ही है। तो मैच चालू करते स्टार्ट। ओके गाइस, हमारा गेम ऑन हो गया है, मतलब गेम ऑन मतलब गेम चालू हो गया। ओके, कुछ नहीं होता, गेम फुल करते हैं आवाज़ को लेते हैं। क्या लिया इधर और शॉटगन क्या इधर और वैसे अरे बच्ची क्या नल्ला समझे एडब्ल्यू ने इधर ले ली माने गीच ना। चलो मारते अभी जल्दी भाग आई बजा रही अच्छे। तो इधर से मारना है, ये लग रहा मैं हेड मारूंगा, इसने हेड मार दिया मुझे गाइस। तो मेरे तो शॉटगन और चलो फर्स्ट तो शॉटगन से हेड मारेगा। तुम क्या है, हेड गया क्या? तो नहीं है, हेड नंबर आया, हेड नंबर आ रहा है, हेड लगेगा गाइस। हेड लगा तो लाइक, एक हेड लगा तो लाइक, एक हेड लगा तो गाइस लाइक करना है आपको। अरे यार मेरा ऐसे होना चाहिए था। अरे यार गाइस, ओके गाइस, एक में चैनल लग रहा, मैंने ये इसमें हेड मारा शॉटगन से, कॉन्टिन्यू गन से। आपको लाइक करना है, ओके। अरे तेरी की मैं ये कॉन्टिन्यू गन लेके आई, ले मर जा। अरे मुझे हेड मारना था यार, मैं भी पागल हेड मारना था मुझे। छोड़ो, अभी मैं बोला हेड मारा तो 1 लाइक सबको करना है, उतना हेड उतना लाइक, मतलब बाकी के सब करेंगे 1 लाइक हेड मारा तो। ओके हेड अभी लाइक को गाइस कैसा लगेगा मेरा। अरे जूमिंग करके मारेगी, अरे ऊपर चल
इमोट इमोट मारेगी, इमोट मारेगी, इमोट मारेगी, इमोट। अब गाइस भाई साहब ये क्या हो रहा है? ये हेड मार ले जा रहे तो मैंने मार ला यार, हेड मार यार, राजू हेड मार ले। ऊपर आ ऊपर आ। ओ हेडशॉट गाइस, मैं बोला था हेडशॉट मारा तो लाइक भी मारना है, आपको लाइक भी करना है गाइस। मैंने हेडशॉट मारा इतने मेहनत से, लाइक भी मारो। M10 लेते हो, चलो। ओके, अभी आएगा मजा। अरे लग रहा है क्या है? अच्छा ये साइड ऐसे ना, कितनी किस मारा इसे इसने, इतने तो मैं नहीं ले सकता। हेड मारना तो नहीं हटा, वही मेरा ही जाए। ओपी वही बच गया मैं, इसने ये फिर क्या है? ओ ये बैंडेज लग रही या ओए, अरे बाबा रे बाबा। भाई ये चैनल कर लेना, मैं चैनल कर लो हेडशॉट का। गाइस लाइक अभी आपको सब्सक्राइब करना है, जल्दी से अभी सब्सक्राइब का बटन ठोको। मैंने लाइक बोला था हेडशॉट मारने के लिए, अभी सब्सक्राइब करो। चलो आज हमारा हेडशॉट नहीं लगा, नीचे आ गई। लोहे लगता भी नहीं। ओ क्या था भाई, आपने देखा हेड मारा मैंने। अरे भैया दादा हेड मारा मैंने। गाइस अभी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब करना है आपको। ओके क्या हेड मारा। ओके गाइस, तो और एक खेलते बस एक राउंड गाइस। चलो एक राउंड खेल के हम जल्दी से, ओके बस एक ही राउंड खेलूंगा गाइस। ओके कोई प्रो बना ना, क्या बोलो। ओह मेरे पास गन, ओनली चलो ओनली गाइस। चलो उससे भी एडिट आएगी ना, इसमें ये नो मूव से होता है। ओके क्या है बंदा? ओए ये कब आया? लग रहा बॉडी, लग रहा कुछ तो लग रहा, मर जा। ऊपर चल, ऊपर जाना है। ओह मैं नीचे नहीं बोला, ऊपर। अरे लंबा नहीं बिड़ी, अरे फंस गया मैं। ओए तेरी क्या मार रहा रे बंदा। अरे उसने भी फेंका, मैंने भी फेंका। ओपी मर गया, ओपी मर गया। कैसे कैसे मारा? अच्छा मैंने ये फेंका था ना, मैंने ये फेंका था काले, ये वाला। इससे उसका डैमेज भी लो था, मतलब लो था, डैमेज भी डेंजर वाला लगा था। कहाँ से जा रहा है बाबूरा, कहाँ से जा रहा रे? ए राजू बोल ना कहाँ से जाएगा? अरे अच्छा वाला डैमेज पड़ा है कि अच्छा पूछ सकता हूँ। चलो मुक्के से मारते, ये ला मुक्के से हेडशॉट। क्या कर रहा था? हेडशॉट मार दिया। क्या हुआ इसे? मैं ऐसा ही क्यों है भाई?
भाई इसे कुछ मूवमेंट तो की नहीं। क्या बैग चला गया? नहीं नहीं, हे बैग नहीं गया। यस बैग। किसने बोला बैग गया? किसने बोला? अब किसने बोला? ओ लग रहा भैया इससे। ओ लग रहा भैया। ओपी बोलते गाइस। ओपी गाइस। अपना भाई पढ़ो 10 मिनट की वीडियो, 9 मिनट की वीडियो, कितनी बड़ी वीडियो। चलो अभी शेयर मारने ना, हमको इधर वीडियो खत्म करनी है। इधर मतलब बोलने तक तो बाय सुनने वाला बोलने नहीं जाने। ओके क्या बोला मैं? ऊपर चलता हूँ मैं। क्या बंदा कहाँ है? क्या है बंदा? दे नहीं, इधर भी नहीं है। आवाज तो इधर ही आ रहा था। अरे तेरी ओए भागो इधर से सुपर। ओ पेड़ साल भाई साहब, भाई ये भी क्या था भाई? क्या डेंजर बड़ा हेड मारा सारे में से। ओके और वापस ले लो। या ओके ले ली सब मैंने गन। नहीं मैं ले तो, अरे यार बटन नहीं वाला था गन, छोड़ो ये रखिएगा। अरे है ना मान दे। 4 का डैमेज क्यों पड़ रहा है रे? ये M10 के? ओ लगी ओ पेड़ शॉट भाई साहब, ये हेडशॉट चैलेंज हो गया। ये हेडशॉट चैलेंज था। ओके गाइस, आपको ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर भी कीजिए। मैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता मतलब नए राउंड में मिलता, नए मतलब मैच में मिलता हूँ। ओके और कुछ नहीं, बाय।